मैं शायद पहला रिपोर्टर था जो वहाँ पे पहुँचा और जिस वक्त मैं वहाँ पे पहुंचा तो वहाँ पे काफ़ी सारे लोग जो है इर्द गिर्द गाँव वाले वो बस्ती वाले बलाल टाउन वाले और जिन जिन लोगों को पता चला कि हेलीकॉप्टर गिर गया है लोग तो ये समझे कि कोई हेलीकॉप्टर गिर गया उस वक्त तक हमारे यही था कि जी ये कोई हेलीकॉप्टर आया है जो उड़ रहा था और गिर गया और ये इस मकान के अंदर गिर गया लेकिन जिस वक्त मैं वहाँ पे पहुंचा तो वो जो उसामा बिन लादन कंपाउंड था उसका बड़ा गेट खुला हुआ था उसके अंदर आर्मी की एम्बुलेंसेज थी और उस वक्त यहाँ पे पी के कमांडर इन चीफ थे राहल शरीफ वो सिविल वर्दी में वो मौजूद थे उनके साथ कोई अला अफसर थे ये दोनों वहाँ पे मौजूद थे कंपाउंड के अंदर में आर्मी चीफ बने पाकिस्तान के वो उस वक्त यहाँ के कमांडर कमांडर थे वहाँ पे, पे मौजूद थे सिविल वर्दी में थे रात के ड्रेस में थे आ, उनके साथ कोई ऑफिसर थे तो ये दोनों खड़े थे और जिस वक्त मैं भी उस वक्त ये कंपाउंड के अंदर दाखिल हो गए जहाँ पे हेलीकॉप्टर गिरा हुआ था और उसमें आग लगी हुई थी हुँ। तो मैं भी एंटर हो गया उस वक्त दो तीन मनाजर मैंने देखे एक तो कंपाउंड के अंदर एक कमरा था नीचे उसमें कुछ खीन थी जो फारसी जबान बोल रही थी उनको एम्बुलेंस में जो ए सी एम एच थी की, उसमें शिफ्ट किया जा रहा था और बच्चों की चीख पुकार तो उसके बाद जो है मैं अंदर गया तो राइल शरीफ साहब देख रहे थे हेलीकॉप्टर में आग लगी हुई तो मैं उनके पास करीब पहुंच गया मैंने चाह कि उनसे कोई बात करूं लेकिन वो जो अपने साथ उनके दूसरे कोई फौजी ऑफिसर थे उनके साथ बात कर रहे थे उनको बता रहे थे कि ये जो हेलीकॉप्टर्स हैं जो आए हैं और ये जो गिरा हुआ हेलीकॉप्टर है ये हमारा नहीं है ये कोई गैर मुल्की हेलीकॉप्टर है क्योंकि हमारे पास जो है वो नाइट विजन हेलीकॉप्टर रात में उड़ने रात के साथ रात तो उड़ने वाली सिलाहियत रखने वाले हेलीकॉप्टर हमारे पास नहीं सिर्फ साहब अपने जो साथ खड़ा था उसके साथ बात करना चाहता हूँ तो मेरी कोशिश थी कि मैं इनके करीब चला जाऊं और बिल्कुल वो मुझसे तकरीबन तीन चार फुट के फासले पर थे लेकिन चूंकि वो बात कर रहे थे मैं इंतजार कर रहा था कि ये फार्म हूँ उससे तो उसके बाद मैं बात करूँ लेकिन उसके बाद अचानक ही वो मेरे हाथ से जो हादसा था उससे वाक्य के कुछ ही मिनटों के बाद का ये वाक्य है वो भी उसी वक्त पहुंचे थे मैं भी उसी वक्त पहुंचा था तो समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या हो क्या रहा है तो जिस जैसे रैशी साहब ने ये बात की तो एकदम से आर्मी के जवान जो वर्दी में थे कुछ सिविल थे तो उन्होंने एकदम से अंदर जो लोग थे उन सबको बाहर निकाला जिनमें मैं भी था उन्होंने कहा कि जी ये सब कंपाउंड कहीं करें और आप लोग बाहर चले जाए तो उस वक्त के डीआईजी जो एक दिन या गलबन दो दिन हुए थे उन्हें आए हुए या उसी दिन आए थे डॉक्टर नहींम जो बाद में आईजीपी बने खैबर पख्ल खा के वो बाहर मौजूद थे तो मैं उनके पास चला गया मैंने कहा जी कि ये क्या है तो वो मुझे दे, मुझे देख के हंसने लग गए कहने लगे जी मैं भी अभी आया हुआ मुझे तो बस सिर्फ ये पता चला कि कोई हेलीकॉप्टर गुजरा है तो मेरा तो एक दिन हुआ है यहाँ धारा डिवरी में पॉइंट हुए हुए तो ट्रांसफर हुई है मेरी जिम्मेदारियां समारियों तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता कि ये क्या हो रहा है आप मुझे बता दें तो उन्हीं के कजन उस वक्त कमिश्नर थे यहाँ पर कमिश्नर हजारा थे वो भी उनके साथ मौजूद थे तो मैंने क्योंकि मैं, वो लाइव बीपर आ रहे थे मेरे चैनल से तो वो मैंने उनको भी लाइन पे ले लिया मैंने कहा जी आप ही बता दें तो उन्होंने भी लाइव यही कहा कि इस वक्त तक हमें कुछ पता भी नहीं ये हेलीकॉप्टर्स हैं तीन चार हेलीकॉप्टर्स आए हैं उन्होंने चक्कर लगाए हैं शहर के और एक हेलीकॉप्टर यहाँ पे गिर गया और बाकी सब चले गए लेकिन उस वक्त जो लोग वहाँ पे मौजूद थे वो बताने लगे कि यहाँ पे वीगोज थी वो चलती गई कुछ भागी हैं कुछ किस तरह मुख्तल किस्से फिर उन लोगों ने कि गलियों में इस तरह था गलियों में वीगोज थी और बहुत स्पीड से निकली हैं एक भी नहीं बीस पच्चीस वीगो नहीं वो रैल मसद नहीं।, नहीं थी वो आंखों देखा हाल बता रहे थे लोग क्योंकि उसके बाद लोग कुछ समझ गए थे कि कुछ हुआ है ना हमारी आर्मी को पता था ना हमारी सिविल इंतजामिया को पता था ना लोकल्स को पता था सिर्फ ये था कि जी ये कुछ देर पहले कुछ हमने इधर मूवमेंट देखी है और लोग भी खूब ज्यादा थे और बच्चों को समझ नहीं आ रही थी खवान घरों से बाहर निकली हुई थी वो दरगाह के एरिया में हेलीकॉप्टर को जो अंदर पड़ा हुआ था उसको आग लगी हुई है कुछ जो कंपाउंड के अंदर जो रिहायशी एरिया था उसमें से जो शिफ्ट कर रहे थे लोगों को काबान जो थे दरी हो रहे थे थी शिफ्ट कर रहे थे बस चार पाँच घंटे ये चला एक दो बजे तक जो है वो लोग जो हैं लोग आस्ता आस्ता डिस्पर्स हो गए लेकिन चूंकि जर्नलिस्ट की जिम्मेदारी होती है वो फिर एक बहुत बड़ा वाक्य पेश आ गया था इसलिए मैं वहीं पर ठहर गया चले गए बस सिर्फ उधर एक हमारी डी एस एन जी थी और एक आद जो है कोर्स चैनल था उसकी डी एस एन जी थी मुझे घर से फोन आया यहाँ से मेरा छोटा भाई है प्रोफेसर यूसफ उसने मुझे फोन किया कि यार ये तो अभी सीएनएन में देख रहा था तो उस बराक ओबामा प्रेसिडेंट अमेरिका उन्होंने अनाउंस किया जी कि हमने उसामा बिन लादन को जो है वो मार दिया इस्लामाबाद के करीब एक शहर है एफ्टाबाद तो वहाँ उसको हमने मार दिया तो हमने ऑपरेशन किया और उसमें हमारी जो एक हेलीकॉप्टर भी क्रैश हो गया है लेकिन बड़े जो क्रू था हमारा वो बड़ा सेफ है और वापस आ पार के बाद हमारा लाइन ही बदल गई हमें समझ आ गई कि ये क्या हुआ है कैसे हुआ है फिर उसके बाद हमारी तहकीकती जो तहकीकी जो है वो रिपोर्टिंग शुरू हुई कि ये क्या था ये कहाँ से आया ये घर कहाँ से था ये कंपाउंड कैसे हासिल किया ये किसके नाम पे था ये लैंड कैसे ली पहले तो हम उसको एक हादसा समझ रहे थे कि जी ये चले किसी कोई तो फौज ऑपरेशन कर रही है या ये हेलीकॉप्टर आए हैं किसी के वे आए हैं ये एक अंदर कंपाउंड के अंदर गिर गया है और पता नहीं क्या मामले हैं क्या नहीं उनकी बात नहीं कर सकता वो क्या समझते हैं क्या नहीं समझते वो तो जो बिल्कुल साथ जुड़े हुए लोग भी थे दर्जी थे कियानी की दुकानें थी वहाँ कंपाउंड के सामने जो घर थे वो भी नहीं मानते कि सारी चीजें जो इन्वेस्टिगेट की हमने जिससे ये साबित हुआ कि जी सामा बिन लादम वहाँ पे थे तो तो आ, वो कैसे आए किसने रखे वो क्यों यहाँ पे थे वो बिल्कुल इतने सेंसिटिव एरिया में इतना बड़ा कंपाउंड और इतनी बड़ी हवेली बना के उसमें ठहरे हुए थे और वो आ, एक सेफ जिंदगी गुजार रहे थे तो वो एक अलग क्वेश्चन है ये कहूँगा कि ये ऐसा नहीं था कि अमेरिका को मालूम नहीं था कि सोमा बिन लादन यहाँ पे है कि नहीं या वो बड़ा उन उन्होंने ढूंढ के निकाला उसे नहीं ऐसी बात नहीं थी अमेरिका को पहले से पता था सब कुछ पता था कि बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि अमेरिका की मर्जी से और अमेरिका के कहने पे ही सोमा बिन लादन को यहाँ अहमदाबाद में इस कंपाउंड में रखा गया बिल्कुल यही बात थी और मैं तो ये कहूंगा कि ये जो आ, क्लेम कर रहा है अमेरिका के हम उसकी लाश ले गए थे साथ ये लाश लेके नहीं जा सके देखा जो मैंने समझा वो यही था कि जिस वक्त ये आए इन्होंने ऑपरेशन किया इन्होंने एक हेलीकॉप्टर कंपाउंड के अंदर उतारा और दो हेलीकॉप्टर उसकी साइड्स पे उतारे तो तकरीबन तो 15-20-25 मिनट तक वो वहीं पे रहे उसके बाद फिर दोबारा हेलीकॉप्टर्स ने वहां से उड़ान भरी और सीधे इस साइड पे मशरक की जाना वो शिमला पहाड़ी की तरफ गया जाते हुए वो आ, आ, आते वक्त वो तीन थे गए तो दो हेलीकॉप्टर गए वापस और मैं देख रहा था कि उन्होंने शिमला पहाड़ी को क्रॉस कर दिया तीन मिनट गुजरे होंगे कि फिर दो दोनों हेलीकॉप्टर वापस आ गए और फिर उसी एम के करीब जो जगह है सामा बिन लादन कंपाउंड जो था उसके करीब पहुंचे और उन्होंने उड़ते जहाज से नीचे किसी चीज पे गंज से फायरिंग की और एकदम से ब्लास्ट हुआ और बहुत बड़ा जो है वो शोले जो है वो बुलंदो दे बुलंदो देखा देखा हुँ। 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 देखे हमने खैर बींग अ जर्नलिस्ट मुझे भी परेशानी हुई कि ये ये क्या मामला हो गया है ये क्या हो रहा है इस वक्त तो मुझे उस वक्त नहीं मालूम था कि ये कौन सी जगह एरिया कौन सा है और मुझे कहाँ जाना चाहिए मैंने गाड़ी निकाली और छोटे भाई को साथ लिया मैंने उसे कहा कि आप ड्राइव करें आ, इस दौरान जो है वो आ, मुझे अपने टीवी से भी फोन आ गया और उन्होंने मुझे लाइव आ, पीपर के लिए ले लिया आ, उस वक्त बिल्कुल ये नहीं था कि कोई गैर मुल्की हेलीकॉप्टर्स हैं ये ये तस्वर भी नहीं किया जा सकता था क्योंकि ये इंतहाई हसास एरिया है खास करके जो है वो कंटोनमेंट एरिया सात पी एम ए इसका तो तस्वर भी नहीं किया जा सकता कि कोई गैर मुल्की हेलीकॉप्टर जो हैं वो आ जाएं और इतने सेंसिटिव एरिया में आके वो आ, कोई कार्रवाई करने के लिए आ रहे हैं क्योंकि ये सामने जो है ये पहाड़ी जो नजर आ रही है ये ठंडयानी की इसके ऊपर जो है रेड लगे हुए हैं जदीद तरीन रेड लगे हुए हैं तो तकरीबन दस पंद्रह किलोमीटर का उस, उस रेड से जो है वो जदीद रेड लगे हुए हैं आवाजें उसकी इतनी थी परवाज इतनी नीची थी कि मैं समझता हूँ कि कोई आम घर में जो पड़ी हुई बंदूक होती है उससे भी कोई फायर करता तो वो हेलीकॉप्टर जो है वो नीचे आ जाते इतने नजदीक वो नीची परवाजें कर रहे थे वो तीन हेलीकॉप्टर और हेलीकॉप्टर भी जो थे वो उनकी आवाजें बहुत दार थी जिससे पूरे बिल्डिंगें लरज रही थी और उनकी जो परवाज थी वो भी बहुत नीची थी उसके बाद थोड़ी सी देर के बाद मैं घर की ऊपरली मंजिल से देख रहा तो एक हेलीकॉप्टर जो है वो उतर गए पीएमए से थोड़े से फासले के ऊपर मैं देखता कि तकरीबन पंद्रह सोलह मिनट तक जो है वो हेलीकॉप्टर वहीं उतरे हो गया और हेलीकॉप्टर फिर नहीं उड़ सका फिर ये इसको छोड़ के लाश को भी छोड़ के वायर निकल के दौड़े और जो कंपाउंड के राइट साइड और लेफ्ट साइड पे जो हेलीकॉप्टर खड़े थे वो उसमें बैठ गए फिर जब हम यहाँ से जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि यहाँ से वो उड़े और फिर मशरक़ की जानव गए शिमला पार्टी से उतर गए फिर दो मिनट के बाद वापस आ गए ये उन्होंने भी कहा कि जिस वक्त ता ये ता अमेरिकन गवर्नमेंट ने भी ये तस्लीम किया कि ये आ गए थे और फिर हमने इन्हें वापस मैसेज करके भेजा कि जो हेलीकॉप्टर वहाँ पर आप छोड़ आएँ वो कहीं चाइना के हाथ ना लग जाए उसको उड़ा दें सही ये फिर वहां से जल्दी में थे क्योंकि लाश को भी यहीं पे छोड़ के उड़ते हुए उसको भी यहीं पे छोड़ के चले गए डैमेज हेलीकॉप्टर को वहां से फिर ये वापस आए और फिजा से ही नीचे हेलीकॉप्टर पे इन्होंने फायरिंग की ये तो सारी दुनिया ने देखी थी वो उसको आग लग गई और बहुत ज्यादा आग थी जिसमें असामा बिन लादन की लाश यहीं पर बसम हो गई जिस वक्त हमें पता चला कि ये तो अमेरिका का ऑपरेशन है और उस वक्त जो वर्ल्ड के सबसे मोस्ट वांटेड आदमी था जिसकी हेड मनी जो रखी हुई थी वो कुछ तो पाकिस्तानी अरबों रुपए में, में थी, थी। फिर वो पूरे पूरी दुनिया का मीडिया जो है वो घंटों में यहाँ पे पहुंचाया डी एन एन बीबीसी फॉक्स वो डायरेक्ट लाइव टेलीकास्ट करना शुरू हो गए रात्री वहीं पे रहा उसके बाद पूरा डेढ़ महीना में वहीं पे रहा मेरा एक खातून आई इंग्लिश थी बालबन वो अमेरिका से ही थी वो आई उन्होंने बड़ा वक्त लिया मुझसे बड़ा टाइम मांग के फिर वो बैठी और वो तीन चार दिन वो मेरे साथ मुझसे मुझे इन्वेस्टिगेट करती रहीं कभी क्या कभी क्या तो मैं उनको रूटीन की बातें मैं आखिर मैंने उनको बिठाया मैंने कहा मैडम सीधी सीधी बात करें आप चाहती क्या उसने कहा मुझे ये बताएं कि जिस वक्त आप एंटर हुए और हेलीकॉप्टर के अंदर आग लगी हुई थी तो क्या उसमें कोई आदमी जल रहा था मैंने कहा जी के नहीं वो मैं नहीं देख सका तो ये वो ही खोज लगाना चाह रहे थे कि बेन लादन की हड्डियां तो कहीं इनके हाथ नहीं लगे क्योंकि वो हाई ऑफटेन था बहुत मिकदार में